कोडीन सिर्फ रैकेट और पूरे सिंडिकेट को लेकर योगी आदित्यनाथ और अखिलेश यादव के बीच अब कोल्ड वॉर शुरू हो गया है। सड़क से लेकर यह मामला विधानसभा तक पहुंच गया है, लेकिन विधानसभा में योगी आदित्यनाथ ने जो जवाब दिया है उसके बाद से पूरी सपा के अंदर करंट दौड़ गया है। इसके साथ ही राजा भैया ने भी मोदी योगी का सपोर्ट करते हुए विरोधियों की छिलाई की है। योगी भी हेडफोन लगाकर राजा भैया को सुनते रहे, लेकिन पहले आपको बताते हैं कि आखिर जिस आलोक सिपाही की तस्वीर दिखाकर योगी ने अखिलेश यादव और सपा की पोल खोली है, आखिर वो आलोक सिपाही कौन है, अखिलेश यादव से रिश्ता क्या है और कैसे कप सिरप का विवाद योगी अखिलेश के कोल्ड वॉर में बदल गया। जिस आलोक सिपाही का नाम योगी ने सपा के साथ जोड़ा है, उसी सिपाही का एक घर है जो किसी महल या कोठी जैसा है।